यह कोबरा दादी के लिए हर रोज खूब सारा दूध देता है। दादी और कोबरा खुशी खुशी एक साथ रहते हैं। फिर दादी और कोबरा दोनों मिलकर बाजार में दूध बेचने जाते हैं और लोग कोबरा के दूध को बहुत पसंद करते हैं। लेकिन दादी को पता नहीं होता कि वह दूध नहीं बल्कि जहर है। गांव के सभी लोग वह दूध पीकर मर जाते हैं। यह देखकर दादी गुस्से में आकर कोबरा को मारकर भगा देती है। बेचारा कोबरा दूर जाकर रोने लगता है। मेरी कोई गलती नहीं है तो लाइक और सब्सक्राइब